जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी ज्यादा आराम करती हैं कि आपका वायुमार्ग संकरा हो जाता है। जब आप सांस लेते और छोड़ते हैं तो हवा को संकरे गले से नीचे जाने में संघर्ष होता है, जबकि आपका शरीर हवा को नीचे धकेलने की कोशिश करता है। यह आपके गले के आराम से ढीले हुए ऊतक को कंपनित करता है। इससे वही परिचित खर्राटों की आवाज उत्पन्न होती है। और जबकि यह सामान्य रूप से हानिरहित हो सकता है, तीव्र खर्राटे ऑक्सीजन की कमी का संकेत हो सकते हैं।